Okay, I thought you are a new one. Okay, Shreya, Rajdeep, Abhijit. Okay, one more student is there, Vipul Gavde. Put your presentee. Okay, my screen is visible to all of you. My screen is visible. Okay, so this is our session number 50 of our FCC2 classes. Okay, so as we have dealt with the weather, climate, and adaptation of animal, we'll be today dealing with the quiz related to that. Okay, so do you remember what is weather, climate, and how many types of adaptations we have learned? We have learned about the polar regions adaptation, then rainforest, then the desert animal. Yes, do you remember all this, right? Should I proceed to the question answer now? Yes. Okay. So here is your question number one. Consider the following statements and select the option which correctly identifies true and false ones. Okay. Northeast India, one is first is या statement मतलब true or false शोधायचं आहे आणि त्यानंतर statement arrange करून खालचे जे option आहेत ABCD त्याच्यातून तुम्हाला select करायचं आहे. तर one by one आपण एक एक statement बघूया. You will tell me it is true or false. Okay. Northeast India receives very little rain throughout the year. So we can say that climate in Northeast India is hot and dry. The statement is saying is कि नॉर्थ ईस्ट इंडियाचं जे क्लायमेट आहे तिथे असं क्लायमेट आहे की ते हॉट आणि ड्राय आहे, कारण तिथे वर्षभरात खूप कमी पाऊस पडतो. सांगा मला, इज इट ट्रू और फॉल्स? येस, इट इज अ फॉल्स वन. वाय वाय श्रेया? येस, यू सेड इट इज अ फॉल्स वन, बट वाय? Why it is not true? Because नॉर्थ ईस्ट इंडिया ये सबसे ज्यादा बारिश होने वाला पार्ट है. ओके, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है. सेकेंड इज थिक लेयर ऑफ ओके ओके श्रेया, थिक लेयर ऑफ सबके तो यानी है फैट, थिक स्किन एंड अ डेंस फेदर कवरिंग पोलार बर्ड्स लाइक पेंगुइन प्रोटेक्ट देम फ्रॉम सीवियर कोल्ड वेदर. इट इज ट्रू और फॉल्स? ट्रू, दिस वन इज ट्रू. ओके, नेक्स्ट थर्ड यू आर नोटिफाइंग, राइट? फर्स्ट वन इज फॉल्स, देन ट्रू. नोटिफाई करता है ना तुम्ही, बिकॉज वी हैव टू सिलेक्ट अ ऑप्शन फॉर दिस. यस, ओके. देन थर्ड वन, पोलार एनिमल्स नीड टू कंजर्व वॉटर ड्यू टू वॉटर स्कार्सिटी. पोलार एनिमल्स नीड टू कंजर्व वॉटर ड्यू टू वॉटर स्कार्सिटी. इज इट ट्रू और फॉल्स? फॉल्स, बिकॉज पोलार एनिमल डज नॉट नीड टू कंजर्व वॉटर बिकॉज देर इज नो वॉटर स्कार्सिटी. ओके, फोर्थ वन, एज वी मूव हायर अप फ्रॉम सी लेवल टेम्परेचर बिकम्स लोअर. इज इट ट्रू और फॉल्स? येस, दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. देन वॉट यू गॉट? FTFT, right? False, true, false, true. So what will be the option? Yes. Okay, B. B is the answer for this. Yes. Okay. Understood. First question. Question number one. Kalala is again na. Can you take a screenshot of this? Take a screenshot so that you can solve it later on. I will just post a homework that you have to solve the questions that we have discussed in the today's lecture, because I could not post this type of it is very huge material na, so I could not post over there. Can you take a screenshot? Yes. Okay. Done.
Shall we move to the second one? Okay. Okay, see. Which of the following adaptations of polar bear are not meant for hunting prey and getting protection from predators? Okay, understood the question. Polar bear ke aise kaun se adaptation hai jo predator se protection paane ke liye aur shikar karne ke liye nahi use hote hai. Okay, first is white color of the fur, then huge teeth, then long hair between the pads of its feet, two thick layer of the fur and sharp claws on each foot. Your options are A, 1 and 5, B, 3 and 4, then C, 2 and 3, and D, 1 and 4. Yes, it's B. It's B. Long hair between the pads of its feet and the two thick layer of the fur. बाकी जे बाकीचे आहेत, फर्स्ट आहे कलर त्याचा व्हाईट असतो आणि तो त्याला प्रेडेटर पासून प्रोटेक्शन साठी उपयोगी पडतो, बरोबर. ह्यूज टीथ सुद्धा त्याला त्याच्या प्रेची हंटिंग करण्यासाठी उपयोगी होतात आणि शार्प क्लॉज सुद्धा त्याला उपयोगी होतात. सो आन्सर विल बी बी, 3 and 4. येस, ऑल गॉट द आन्सर. सगळ्यांना समजलं आन्सर? ओके ओके. नाव क्वेश्चन नंबर 3. Which of the following adaptations are shown by kangaroo rats? आता क्वेश्चन च्या ऑप्शन कडे जाण्याच्या आधी मला सांगा, कंगारू रॅट कोणत्या टाइपचं अडॅप्टेशन दाखवत, कोणत्या रिजन मध्ये आढळतात कंगारू रॅट्स? आय हॅव टॉट यू, सांगा. डेझर्ट. गुड. चला, सो आवर फर्स्ट पॉइंट इज दे पजेस ब्लबर टू इन्सुलेट बॉडी, दे नीड टू ड्रिंक lot of water and breathe at a slow rate to conserve water, then they excrete very concentrated urine and they undergo aestivation to cope with heat. Okay, see, kangaroo rats are desert animal. A desert animal matlab desert ka jo climate hota hai wo kaise hota hai, hot and dry, so they have to conserve the water. Okay, and कंजर्व वॉटर कंजर्व करते हैं और क्या करते हैं, देयर यूरिन इज वेरी कॉन्सेंट्रेटेड. यस, वेरी कॉन्सेंट्रेटेड. एंड डू यू नो द मीनिंग ऑफ एस्टिवेशन? एस्टिवेशन का मीनिंग पता है आपको? एस्टिवेशन इज अ कंडीशन जब एनिमल समर सीजन में एक्टिव नहीं रहता है. ओके, वो सोता ही रहता है या फिर छुप के रहता है, वो समर सीजन में एक्टिव नहीं रहता है, उसको एस्टिवेशन कहते हैं. सो आवर आंसर विल बी 3 and 4, दैट इज ए, ऑप्शन ए. दे एक्सक्रीट वेरी कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन एंड दे अंडरगो एस्टिवेशन टू कोप विथ हीट. ओके, यस, यू हैव गिवन अ वेरी राइट आंसर, बट जस्ट वेट, व्हेन एवर आई एम एक्सप्लेनिंग, आई नो दैट यू आर वेरी स्मार्ट, दैट्स व्हाई यू आर अटेंडिंग दिस क्लासेस, राइट. फाउंडेशन कोर्स का क्लास आपने लगाया है तो आपकी उतनी पहुंच है, आपकी उतनी आईक्यू है, दैट्स व्हाई यू आर डूइंग दिस कोर्स. बट लेट मी फिनिश द क्वेश्चन फर्स्ट एंड देन ओनली आंसर. ओके, नाउ पे अटेंशन. थ्री स्पीसीज ऑफ फिशेस एक्स वाय झेड विथ डिफरंट बॉडी पॅटर्न आर फाउंड इन अ लेक. एका लेक मध्ये इथे तीन फिशेस आहेत, बघा एक्स वाय झेड तुम्ही पाहू शकता, त्याचे पॅटर्न वेगवेगळे आहेत. ओके, वेगवेगळ्या प्रकारचा पॅटर्न दिसतंय. येस, नाउ अ प्रिडेटर हु फीड्स ऑन ऑल दीज थ्री फिशेस इज इंट्रोड्यूस्ड इन टू द लेक. मग या तिन्ही फिशला खाणारा, समज एक व्हेल घेतला आपण, ओके, तो प्रिडेटर म्हणजे व्हेल असेल, त्या व्हेलला आपण त्या लेक मध्ये टाकलं, विच ऑफ दीज फिशेस विल बी लिस्ट अफेक्टेड. मग कोणावर जास्त परिणाम होणार नाही, कोण वाचू शकतो त्याच्या, त्या व्हेलच्या, व्हॉट यू से, व्हेल व्हेलच्या शिकार, व्हेलचा शिकार होण्यापासून कोण वाचू शकतं? सी, फिश झेड बिकॉज इट लिव्स नियर द ग्राउंड. फिश झेड झेड बच सकता है क्या, क्योंकि वो ग्राउंड पे रहता है?
ग्राउंड की तरफ रहता है? यस नो? ओके नो. देन फिश वाई? बिकॉज इट कैन शो कैमोफ्लेज. फिश वाई बच सकता है क्या? क्योंकि वो कैमोफ्लेज उस एक्वाटिक वीड के साथ वो वीड में जाके छुप सकता है. यस ओके. फिश फिश एग्स? बिकॉज इट लिव्स नियर सरफेस. फिश एग्स बच सकता है क्या? क्योंकि ये सरफेस के एकदम बाजू में रहता है. नो. ओके. सारी फिशेस को इक्वली अफेक्ट होगा? नहीं. सो कैमोफ्लेज इज द राइट. यस फिश वाई. सो आवर आंसर फॉर दिस विल बी ऑप्शन ऑप्शन बी. ओके गुड. ओके ना क्वेश्चन नंबर 5. विच ऑफ दिस फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर इनकरेक्ट रिगार्डिंग द गिवन एनिमल्स? अभी इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है. ओके. एक्स बोथ एक्स एंड वाई. एक्स क्या है हमारा? व्हाट इज द एक्स एनिमल ओवर हियर? पेंगुइन. एंड व्हाट इज द वाई? इट्स नॉट एलिफेंट, इट्स पोलार बेयर. ओके नाउ आता काय सांगितलंय बघा. बोथ एक्स एंड वाय पजेस स्ट्रीमलाइन बॉडी एंड वेब फिट. दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट फॉर बोथ पेंगुइन एंड पोलार बेयर? यस दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट ना? Why? Why? दोनों की बॉडी स्ट्रीमलाइन होती है, दोनों के वेब फिट होते हैं. यस राजदीप, यू कैन अनम्यूट एंड टेल मी. पोलर बियर डू नॉट हैव वेब फीट. सो व्हाट टाइप ऑफ फिट इट हैज? इट हैज पैड्स. पैडेड पैडेड पॉ वी कॉल्ड इट एज. ओके. बोथ आर गुड स्विमर्स? बोथ आर गुड स्विमर्स, यस और नो? Why no? See, you have to defend your answer. You have to defend your answer. Now the third one is, why has a thick layer of fat under its skin with fur on its body? Why मतलब पोलार बियर. पोलार बियर के वो पोलार बियर को थिक लेयर होती है फैट की उसके स्किन के अंदर, एंड फर भी होते हैं उसके बॉडी के ऊपर. यस व्हाइल एक्स हैज थिक स्किन एंड अ लेयर ऑफ फैट अंडर इट्स स्किन. सो थर्ड वन इज राइट. थर्ड स्टेटमेंट इज राइट. यस फोर्थ वन. बोथ लिव टुगेदर इन लार्ज नंबर्स एंड हडल टुगेदर टू कीप देमसेल्फ वार्म. दिस वन इज राइट. नो. व्हाई व्हाई Because व्हाई इज दिस polar सो? bear हाँ do not live in large numbers and huddle together. यस यस. पोलार बियर अकेला रहना ही पसंद करता है. फिफ्थ वन इज व्हाई हैज वेरी स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल अनलाइक एक्स. पोलार बियर का सेंस ऑफ स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है. यस ओके. सो व्हाट विल बी द आंसर फॉर दिस?
कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? द फोर्थ वन, राइट? फोर्थ स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. ओके, देन सिक्स्थ. द गिवन फिगर शोज अ टर्की, अ फ्लाइटलेस बर्ड. फ्लाइटलेस बर्ड मतलब यस, विच कैन नॉट फ्लाई. ओके, सी, व्हाई कैन नॉट अ टर्की फ्लाई? सो ये टर्की क्यों नहीं उड़ सकता है? पता है किसी को? चलो एक एक का हम स्टडी करेंगे. इट हैज अंडर डेवलप्ड विंग्स. क्या लगता है आपको? इट मे बी अ रीजन फॉर दिस. सो हाउ यू हैव रिटन बी? इसके जो विंग्स है वो अंडर डेवलप हो रहते हैं और ये बहुत हेवी होता है, इसलिए ये उड़ नहीं सकता है. ओके, अगर हॉलो बोन्स होते तो वो उड़ पाता. ओके, फेदर्स कम होते, सिर्फ विंग्स होते तो भी वो उड़ पाता, लेकिन उसके विंग्स ही अंडर डेवलप है और वो हैवी भी रहता है, इसलिए वो उड़ नहीं पाता है. तो यहाँ का ऑप्शन कौन सा हुआ हमारा? बी, वन एंड टू इज राइट. स्टेटमेंट वन एंड टू इज राइट. सो आंसर विल बी हियर बी. ओके, यस. ओके, नाउ द सेवेंथ वन. पिक द ऑड आउट फ्रॉम ईच सीरीज गिवन बिलो एंड सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. सीरीज दिया गया है हमें, उसमें सब में से हमें ऑड वन को पिक आउट करना है, और उसके बाद जो ऑड वन हमने पिक आउट किए हैं वो आप लिख के लेंगे. एक एक वर्ड जो हम पिक करेंगे उसको हम लिखेंगे, और इन ऑप्शंस में जो एबीसीडी ऑप्शंस है उनमें वो कौन सा है, कौन सा सीरियली आ रहा है उसको हम टिक करेंगे. ओके, सो सेवन पर फर्स्ट इज एलिफेंट, मंकी, रेड आइड फ्रॉग एंड पोलार बियर. व्हाट विल बी द ऑड वन आउट फ्रॉम दिस? व्हाट यू विल ऑड आउट? पोलार बियर. व्हाई? व्हाई पोलार बियर? यस, इट स्टेज इन अ कोल्ड एनवायरमेंट. और बाकी के जो एनिमल्स है वो कौन से कहाँ के है? कौन से रीजन में पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट. पोलार रीजन में पोलार बियर पाया जाता है, और बाकी के जो एनिमल्स बताए गए हैं उसके साथ वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं. ओके, सो ये इसमें से कौन सा ऑप्शन आ सकता है? ए या सी आ सकता है, एज वी हैव गॉट पोलार बियर फर्स्ट. ओके, पोलार बियर फर्स्ट ऑप्शन है हमारा, तो हमारा ए या सी आ सकता है. सेकेंड देखिए, लाउड वॉइस, ब्राइट कलर्स, स्ट्रॉन्ग टेल्स, वाइड एंड लार्ज पॉज. इसमें से क्या आप ऑड वन आउट करेंगे? ये फीचर्स है एनिमल के, लाउड वॉइस, ब्राइट कलर, स्ट्रॉन्ग टेल, वाइड एंड लार्ज पॉज. ये क्या है? फीचर्स है एनिमल के. सो कौन सा फीचर ऑफ ऑड वन आउट करेंगे? नो वन, नो, वॉइस विल बी नॉट. यू विल ऑड आउट द वाइड एंड लार्ज पॉज, बिकॉज वो भी पोलार बेयर के रहते हैं, एंड जो हमारा लाउड वॉइस, ब्राइट कलर एंड स्ट्रॉन्ग टेल है वो किसका है? रेन फॉरेस्ट में जो एनिमल रहते हैं वो जोर से चिल्लाते हैं ना, उनके कलर भी ब्राइट होते हैं और उनके टेल भी स्ट्रांग होते हैं, सो दैट दे कैन स्विंग ऑन एनी ट्री. ओके, नाउ द थर्ड वन. सो यहाँ पे कौन सा आ जाएगा हमारा? आई थिंक द ए विल बी द करेक्ट. लेट्स सी, लेट्स सी. हाँ, थर्ड वन, अलास्का, नाइजेरिया, कनाडा, नॉर्वे. व्हाट विल यू विल बी ऑड वन आउट फॉर दिस? यस,
अलास्का, नाइजीरिया, कनाडा, नॉर्वे. नाइजीरिया विल बी द राइट आंसर बिकॉज दिस अलास्का, कनाडा एंड नॉर्वे दिस कम्स अंडर अ पोलार रीजन एंड नाइजीरिया अफ्रीका में पाया जाता है. ओके, नाइजीरिया कहाँ का पार्ट है? अफ्रीका का पार्ट है और अफ्रीका में मोस्टली ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं. ओके, देन ह्यूमिडिटी, रेनफॉल, सॉइल, विंड स्पीड. ह्यूमिडिटी, रेनफॉल, सॉइल, विंड स्पीड. यस, इसमें बहुत इजी है. दिस इज अ इजी वन, इजीएस्ट. सॉइल, यस. व्हाई सॉइल? बिकॉज बाकी के जो सारे जो भी लिखे हैं वो क्या है? वेदर से रिलेटेड नाम है. ह्यूमिडिटी, रेनफॉल एंड विंड स्पीड कशाशी रिलेटेड असतात? वेदर सोबत रिलेटेड असतात. एंड सॉइल इज नॉट रिलेटेड टू वेदर. सो व्हाट आंसर यू गॉट फ्रॉम एबीसीडी? ए. ए, यस. पोलार बियर, वाइड एंड लार्ज पॉज, नाइजीरिया एंड सॉइल. ओके, नेक्स्ट. 8th one. विच ऑफ दीज इज अ बिहेवियरल अडॅप्टेशन? सो बिहेवियरल अडॅप्टेशन म्हणजे काय असतं? अडॅप्टेशन फॉर सर्वायवल, लाईक मायग्रेशन. ओके, मायग्रेशन क्यों करते हे बर्ड्स? का करतात बर्ड्स मायग्रेशन? कारण त्यांना जगायचं असतं, बरोबर. ते जिथे आहेत तिथे ते तिथून ते विंटर सीझन मध्ये एका ठिकाणावरून दुसऱ्या ठिकाणी का जातात? कारण त्या परिस्थितीला ते त्यांची बॉडी तिथे अडॅप्ट होऊ शकत नाही, त्यांची बॉडी ते सहन करू शकत नाही आणि त्यांना जगायचं असतं. म्हणून ते ती जागा सोडून दुसरीकडे जातात आणि तो एखादा स्पेसिफिक सीजन संपल्यावर ते परत त्यांच्या जागेवर येतात. म्हणजे बिहेवियरल अडॅप्टेशन म्हणजे अडॅप्टेशन फॉर सर्वायवल. जीने के लिए जो अडॅप्टेशन किया जाता है उसको हम बिहेवियरल अडॅप्टेशन बोलते हैं. सो इसमें से देखिए, अ हॉगनोज स्नेक प्रिटेंड्स एज डेड टू ट्रिक द प्रीडेटर. देन बी इज अ फ्रॉग्स लाइट कलर्ड बेली मेक्स इट हार्डर फॉर अ प्रीडेटरी फिश टू सी इट अगेंस्ट सनलाइट ऑन द वॉटर सरफेस. देन द स्कारलेट किंग स्नेक लुक्स वेरी मच लाइक द पॉइजनस कोरल स्नेक एंड अ ट्री हॉपर ऑन अ लीफ और अ ट्विग रिजेम्बल्स अ थॉर्न. बताइए बाकी के तीन क्या है? कैमोफ्लेज है. ओके, कैमोफ्लेज है. बाकी के तीन है कैमोफ्लेज, लेकिन जो ए वाला है ना, हॉगनोस स्नेक, वो क्या करता है? प्रिटेंड करता है कि वो मर चुका है. प्रिडेटर से बचने के लिए वो एक ट्रिक आजमाता है. वो प्रिटेंड करता है कि वो मर चुका है. तो वो ये क्यों कर रहा है? उसको जीना है. ओके, उसको जीना है इसलिए वो ये कर रहा है. सो ए विल बी फॉर दिस द राइट सेंटेंस इज ए फॉर बिहेवियरल अडॅप्टेशन. ओके, नेक्स्ट. रेफर टू द गिवन फिगर शोविंग डिफरेंट टेम्परेचर जोन्स ऑफ अर्थ एंड सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट. यहाँ पे फिगर दिया गया है जिसपे आप देख सकते हो पी क्यू आर एस टी यू, ये सारे लेटर्स लिखे गए हैं और वो पार्ट बनाए गए हैं. ओके, सो आई विल टेल यू द पी एंड यू इक्वेटर है बीच में. सो ये अर्थ बनाई गई है. पी एंड यू जो पार्ट है वो फ्रिजिड जोन कहा जाता है उसको, जहाँ पे कोल्ड टेम्परेचर होता है. ओके, देन क्यू एंड टी. क्यू एंड टी, हाँ सर, क्यू एंड टी याला टेम्परेचर जोन म्हटलं जातं कारण तिथे वार्म क्लायमेट असतं, ते वार्म क्लायमेट असतं. ओके, त्यानंतर आपला येतो आर एंड एस. आर एंड एस याला टॉरिड झोन असं म्हटलं जातं. टॉरिड झोन म्हणजे जिथे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाहायला मिळतात. ओके, मग ते आता आपण स्टेटमेंट बघूया. लेबल्ड पार्ट पी एंड यू आर द टॉरिड झोन, राईट ऑर रॉंग? रॉंग. लेबल्ड पार्ट क्यू एंड टी आर टेम्परेचर झोन. मैंने अभी आपको क्या बताया? लेबल्ड पार्ट क्यू एंड टी. क्यू एंड टी क्या होते हैं? टेम्परेचर झोन होते हैं. सो ये राइट है. ओके, सी लेबल पार्ट आर एंड एस आर फ्रिजिड जोन. आर एंड एस क्या है? टॉरिड जोन है जो ट्रॉपिकल बताए जाते हैं वहां पे, और नन ऑफ दिस तो हो ही नहीं सकता. तो क्या है यहाँ पे हमारा करेक्ट स्टेटमेंट? डी.
Am I audible now? Please let me know if I'm audible. Okay, I have lost the electricity. Let's see till what we will go. Screen is visible. Screen is there, kas again na? Okay. Okay, we were at question number 9, right? Okay. Okay, now question number 10. Read the following statement carefully and select the option which correctly identifies true and false ones. Okay, see. The seasonal movement of the complete population of animals from one area to another is termed migration. Yes, this is the true one or false one, the first statement. एनिमल्स या बर्ड्स सीजनल जो मूवमेंट कहते करते हैं उसको माइग्रेशन कहा जाता है. यस इट इज अ ट्रू वन. ओके नाउ हेवी एंड सॉलिड बोन्स हेल्प्स पेंगुइन टू स्विम थ्रू आउट थ्रू वाटर एट अ स्पीड अप टू 15 माइल्स पर आवर. हेवी बोन हेवी बॉडी पेंगुइन को स्विम करने के लिए हेल्प करती है. नो दिस इज अ फॉल्स वन. पेंगुइन के जो फीट होते हैं वो वेब्ड होते हैं, वो उसको स्विम करने के लिए हेल्प करते हैं. ओके देन टॉकन्स हैव फोर क्लॉ टोज इन ईच लेग, टू इन फ्रंट एंड टू एट द बैक. यस दिस वन इज ट्रू और फॉल्स. वी हैव लर्न दिस इन अवर this tropical rainforest, this one is true. Okay, then fourth one, most rainforests lie between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn, that is why they are often called as tropical rainforest. This statement is true or false? True. So what you got? True, false, true, true. Okay, so what is the option? What is the option? C. Yes. Yes. You're getting na? Yes, you all are getting, right? Okay. Okay, now the next question. The 11th one. Select the incorrect match. Incorrect match select karayacha hai aplyala. Polar bear, hibernation, tortoise, estuation, grasshopper, camouflage, lion-tailed macaw, mimicry. Te agodar हायबरनेशन एस्टिवेशन कॅमोफ्लेज म्हणजे काय ते आपण समजून घेऊया परत एकदा. हायबरनेशन इज अ डीप स्लीप दॅट हेल्प्स देम टू सेव्ह एनर्जी अँड सर्वाइव्ह द विंटर विदाउट इटिंग मच. हायबरनेशन अशी प्रोसेस असते ज्यामध्ये हे ॲनिमल्स विंटरमध्ये त्यांची एनर्जी सेव्ह करण्यासाठी आणि जगण्यासाठी जास्त न खाता जगण्यासाठी झोपलेले असतात. ओके झोपून राहतात. During hibernation, the animal's body temperature drops and its heartbeat and its breathing slow down so that it does not use much energy. Just the energy animals kadun vaparli na javi yasathi ka hota. Hibernation cha procedure madhe body cha temperature kami hota ani tyache heartbeat suddha slow down hota. Okay, this was all about hibernation. So what you think? Polar bear do the hibernation? This one is right. Yes. Okay. Now the next one. Okay. Next. See. When animals take rest in shady and moist place during summer, it is called estivation or estivation. Estivation is also known as summer sleep. जैसे कि hibernation के process में क्या किया जाता है, winter में animal rest करते हैं, उसी तरह summer season में खुद को कूल रखने के लिए शेडी एंड मॉइस्ट प्लेस में एनिमल रेस्ट करते हैं, समर स्लीप कहा जाता है उसको. सो व्हाट डू यू थिंक? टॉर्टोइज डू द एस्टिवेशन. दिस वन इज राइट. यस टेल मी, टॉर्टोइज डू द एस्टिवेशन? समर सीजन मध्ये टॉर्टोइज जमिनी खाली जातात का जिथे मॉइस्ट आणि ओला असं वातावरण असतं?
Tell me fast. You don't know? Don't know the answer? Yes, yes, they do. Okay, they do estivation. Okay, now the next is. Okay, just wait for a second. The electricity has come. Let me give the settings again. Please just wait. Okay, can you hear me now? Yes, okay. Sorry for the inconvenience. Okay, we were at the estivation, right? So yes, tortoise do this. Now, organism use disguise their appearance usually to blend with their surrounding organism. Use camouflage to mask their location, identity and movement. खुद को प्रिडेटर से छिपाने के लिए एनिमल और कोई भी ऑर्गेनिज्म कैमोफ्लेज करता है जो जिस एनवायरमेंट में वो रहता है उससे. म्हणजे तो काय करतो तिथे जाऊन स्वतःला लपवून घेतो त्याच्यात सामावतो. येस देन द एक्झाम्पल वॉज ट्री हॉपर. येस सॉरी ग्रास हॉपर. ग्रास हॉपर शोज द कॅमोफ्लेज. Yes, yes, okay, this one is also right. Now, mimicry. Mimicry is an evolved resemblance between an organism and another object. Often, an organism of another species, mimicry may evolve between different species or between individual of the same species. Often, mimicry function to protect a species from प्रिडेटर. मिमिक्री क्या करता है? मिमिक्री में क्या होता है? काय असतं मिमिक्री मध्ये? एनी कॅन एनी वन एक्सप्लेन? येस कॅन एनी वन एक्सप्लेन व्हॉट इज मिमिक्री? एखादा ओके एखादा ऑर्गॅनिझम येस कॉपी. एखादा ऑर्गॅनिझम दुसरा ऑर्गॅनिझम सारखं असणं दाखवतो किंवा दुसऱ्या कुठल्या तरी प्लांट वगैरे सारखं दाखवून असणं दाखवतो. मग हा जो लायन टेल्ड मकाऊ आहे तो मिमिक्री करत नाही. सो आवर ऑप्शन विल बी द लायन टेल्ड मकाऊ अँड मिमिक्री. ओके दिस विल बी द इनकरेक्ट मॅच. येस डू यू ऑल अग्री विथ दिस? सो क्वेश्चन नंबर 11 आन्सर विल बी डी. ओके बिकॉज द लायन टेल्ड मकाऊ डू नॉट शो एनी टाइप ऑफ मिमिक्री. Next, read the following statements. Let's see, polar bear have two thick layer of a fur as well as a layer of fat under the skin. क्या पूछा गया है इसमें से? Correct statement पूछा गया है. So first one is right. First one, yes, okay. Okay, so first is right. Then, at the poles, there is 6 months of day
and 6 months of night. This statement is also right. Yes. Third, the day-to-day conditions of the atmosphere at a place with regard to factor like temperature, humidity, rainfall, speed, and direction of wind, etc. is called the climate of that place. Yes, what about this? Right or wrong? Yes, tell me. This one is wrong because त्या कंडिशनला आपण वेदर असं म्हणतो. ओके, वेदर. क्लायमेट कधी होतं? जेव्हा एखादं वेदर कंटिन्युअस राहतं खूप वेळापर्यंत, लाईक 25 इयर्स अँड ऑल दॅट वी हॅव लर्न, राईट? तेव्हा त्याला आपण क्लायमेट असं म्हणतो. पण ही कंडिशन वेदर असते, डे टू डे कंडिशनला वेदर म्हणतात. देन Seals have a thick deposition of fat called blubber that protect them from the cold. This one is right. So, what will be the wrong one? What will be the right one then? What is the option over here? फक्त आपली थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग आली आहे, बरोबर? थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग आहे ना, मग काय आन्सर येणार इथे? बघा, नीट बघा. थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग आहे. करेक्ट स्टेटमेंट सांगायचे आहेत तुम्हाला, तीन असायला पाहिजेत त्या. कोणता आन्सर येणार मग इथे? सी. येस, सी विल बी अवर आन्सर. ओके, येस. नेक्स्ट. Okay, this is a cockroach or whatever. Okay, the organism in the given figure has a flattened body shape. तुम्ही कॉक्रोच वगैरे पाहिले असेल, यांचा बॉडी शेप कसा असतो? फ्लॅटन असतो. दिस कॅरेक्टरिस्टिक्स हेल्प्स द ऑर्गॅनिझम टू. मग ही फ्लॅटन बॉडी त्यांना कशासाठी हेल्प करते? सर्वाइव्ह फॉर अ लॉंग पिरियड विदाउट फूड? नो. फ्लाय इन द एअर? नो. कॅमोफ्लेज इट सेल्फ? नो. क्रॉल बिटवीन क्रिवेसेस अँड स्पेसेस इझिली? येस. हे कॉक्रोच वगैरे हे आपल्या फटीतून घुसतात ना इकडे तिकडे आपल्या घरामध्ये. का घुसू शकतात? कारण त्याची बॉडी अशी फ्लॅटंड असते. ओके, सी वॉट अडॅप्टेशन दे हॅव. येस, ओके, गुड. सो ऑप्शन नंबर डी इज राईट. 14. द फिगर शोज अन इन्स्ट्रुमेंट विच इज यूज टू मेजर. दिस इज अ रेन गेज. ओके, this is a rain gauge. So what you will measure? Earthquake, rainfall, wind speed or relative humidity from this? Option number liha, B, rainfall. 15. आता इथे तुम्हाला फिलप्स लिहायचे आहेत आणि नंतर ते फिलप्स कोणत्या ऑप्शन मध्ये बसतात ते लिहायचं आहे आपल्याला, बरोबर? चला, ए साठी ऑप्शन दिलेले आहेत, बी साठी ऑप्शन दिलेले आहेत आणि सी साठी पण ऑप्शन दिलेले आहेत. खाली तुम्ही बघू शकता. बी, ए बघा. इन इंडिया रेन इज मेनली ब्रॉड बाय टू काइंड ऑफ ह्युमिडिटी ह्युमिडिटी लॅडन विंड्स, डॅश डॅश अँड डॅश डॅश. येस, कोणत्या वाऱ्यांपासून आपल्याकडे पाऊस पडतो? Yes, do you know? Southwest and northeast monsoon. Okay, A option ahe hamara southwest and northeast monsoon. A notify kiya, then B. Scientists who study and predict weather आर नोन एज. जो वेदर स्टडी करते हैं उनको क्या बोला जाता है? जियोलॉजिस्ट या मेट्रियोलॉजिस्ट? बताइए, जो वेदर स्टडी करते हैं उन साइंटिस्ट को क्या कहा जाता है?
मेट्रोलॉजी कहा जाता है उस साइंस को, और वो साइंटिस्ट को मेट्रोलॉजिस्ट कहा जाता है. सो ए विल बी साउथ, सॉरी साउथ वेस्ट एंड नॉर्थ ईस्ट मॉनसून, बी विल बी मेट्रोलॉजिस्ट. एंड नाउ सी द क्लाइमेट इन केरला इज डैश डैश. द ऑप्शन इज गिवन वेरी क्लियरली, इट इज हॉट एंड वेट. ओके सो वॉट विल बी अवर ऑप्शन देन? साउथ वेस्ट मॉनसून, देन साउथ सॉरी नॉर्थ ईस्ट मॉनसून, देन मेट्रियोलॉजिस्ट एंड हॉट एंड वेट. ओके यस, दीज वेर ऑल द आंसर्स फॉर अवर फिलअप्स. गॉट? ओके नेक्स्ट, द लिजार्ड. ओके द हाउस लिजार्ड. द लिजार्ड इज वेल अडाप्टेड टू लिव इन ह्यूमन ड्वेलिंग, विच फंक्शन ऑफ इट्स अडाप्टेशन इज इनकरेक्टली डिस्क्राइब. लिझार्ड काय असते? आपल्या घरामध्ये आपल्या सोबत राहण्यासाठी वेल अडाप्टेड असते. ओके आणि कोणता इथे क्वेश्चन काय विचारला आहे? अडाप्टेशन दिलेले आहे तुम्हाला आणि कोणतं फंक्शन रॉंग आहे ते सांगायचं आहे. लॉन्ग अँड स्टिकी टंग, स्टिकी टंग टू कॅच फास्ट मूव्हिंग प्रे, राईट और रॉंग? येस राईट. देन लॉन्ग नॅरो अँड फ्लॅट बॉडी टू क्रॉल बिटवीन नॅरो सर्वायसेस अँड स्पेसेस इझिली, राईट. स्टिकी पॅड ऑन दी अंडर साइड ऑफ दी फीट सो दॅट लिझार्ड कॅन वॉक ऑन वॉल्स अँड सिलिंग विदाउट फॉलिंग. आपण बोलतो ना ही पाल पडत कशी नाही. येस दिस वन इज ऑल्सो राईट. डी टेल दॅट कॅन ड्रॉप ऑफ अँड व्हिगल्स फॉर अ वाईल. तुम्हाला माहिती आहे का जर पालीची शेपटी तुटली, पाहिलंय का कधी तुम्ही ती पालीची शेपटी तुटल्यावर जेव्हा पडते ना तेव्हा ती थोडा वेळ हलत राहते, अशी तडफडत राहते. येस आणि त्यांनी त्याचं फंक्शन दिलं असंय की टू अट्रॅक्ट मेट्स फॉर रिप्रोडक्शन. तेव्हा तिला ती शेपटी हलत राहते कारण तिला रिप्रोडक्शन साठी मेटला अट्रॅक्ट करायचं आहे. नाही रॉन्ग रॉन्ग. काय फंक्शन आहे तिची? जी शेपटी आहे ती काय होत राहते? रिजनरेट होते. ओके काही दिवसांनी ती शेपटी आहे फ्यू वीक्स नंतर रिजनरेट होते. ओके चला सो डी इज द रॉन्ग वन. राईट नाउ 17 कन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट इच विथ वन और टू ब्लँक्स, फिल इन द ब्लँक. कॅमल्स स्किन डज नॉट पजेस डॅश डॅश ग्लँड. कौन से ग्लैंड नहीं होते कैमल के स्किन में? स्वेट. द साइबेरियन क्रेन माइग्रेट्स फ्रॉम रशिया टू इंडिया एज द डैश डैश अप्रोच. कौन से सीजन में ये साइबेरियन जो क्रेन होते हैं वो रशिया टू इंडिया आते हैं? विंटर में आते हैं. ओके सो ऑप्शंस आर स्वेट एंड विंटर. तो हमारा फिक्स हो चुका है, यानी ए या बी आ सकता है. ओके सी मेनी बर्ड्स लिविंग इन पोलार रीजन डैश डैश टू वार्मर रीजन इन विंटर. क्या करते हैं पोलार रीजन के बर्ड्स वार्मर रीजन विंटर में, वार्मर रीजन में क्या करते हैं? माइग्रेट. यस माइग्रेट. देन द प्लेसेस नियर द इक्वेटर आर यूजली डैश डैश बिकॉज द इक्वेटर सन्स रेन फॉल डैश डैश. इक्वेटर के जो पास में जो प्लेसेस होते हैं वो उसका क्लाइमेट कैसा रहता है एंड इक्वेटर पे रेस कैसे फॉल होते हैं? हॉटर एंड वर्टिकल. वेरी गुड वेरी गुड. सो स्वेट विंटर माइग्रेट हॉटर वर्टिकली. सो अवर ऑप्शन नंबर ए इज राइट फॉर दिस. 17th आंसर इज ए. ओके प्लीज टेक स्क्रीनशॉट ऑफ ईच एंड एवरी क्वेश्चन. आ ओके वी कैन फिनिश दिस. सी रेफर टू द गिवन वेन डायग्राम एंड सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग एक्स वाई जेड. एक्स वाई जेड एनिमल दिए गए हैं हमको. सो हमें क्या करना है? करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है.
See Venn diagram, you can see streamline body, web feet, wings. ये characters है और x y z ये animals है. So x animal क्या कर रहा है, wings है उसके, then webbed feet भी है और streamline body भी है. तो ये animal कौन सा हो सकता है बताइए. Wings है उसके, webbed feet भी है और streamline body भी है उसकी. कौन सा हो सकता है ये एनिमल. पेंगुइन. यस गुड वेरी नाइस. नेक्स्ट नेक्स्ट हम वाई लेंगे. वाई का क्या है फंक्शन देखिए. उसके वेब्ड फीट है एंड स्ट्रीमलाइन बॉडी है, विंग्स नहीं है लेकिन. सो ये कौन हो सकता है. वेब फीट है और स्ट्रीमलाइन बॉडी है, कौन है ये. पोलार बियर. वेरी गुड. और नेक्स्ट है जेड है, वो विंग्स है उसमें और वो स्ट्रीमलाइन बॉडी भी है. सो इट कैन बी अ टाइप ऑफ एनी बर्ड. ओके जेड विल बी एनी बर्ड दैट विल लिव इन अ रेन फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट. यस ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाए जाने वाला टोकन या फिर एनी टाइप ऑफ बर्ड दैट कैन कैमोफ्लेज. ओके ये बर्ड हो सकता है. नेक्स्ट सी अभी हमें स्टेटमेंट रीड करने हैं. आपको याद रखना है एक्स हमारा पेंगुइन है, वाई हमारा पोलार बियर है और जेड हमारा लेट्स टेक अ टोकन बर्ड. ओके चला. वाई वाई कैन क्लोज इट्स नॉस्ट्रिल एंड रिमेन अंडर वाटर फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन. यस दिस वन इज करेक्ट. वाई क्या कर सकता है, उसके नॉस्ट्रिल क्लोज करके अंडर वाटर रह सकता है बहुत सारे टाइम के लिए. दिस वन इज करेक्ट फॉर वाई. पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, पोलार बियर रह सकता है. यस ओके नोटिफाई करत जा. ऑप्शन मध्ये आपल्याला सिलेक्ट करायचं आहे. फर्स्ट इज राइट आहे. ओके फर्स्ट राइट. नेक्स्ट सेकंड एक्स. एक्स का आहे आपला पेंग्विन. X possess glands under the eyes that help the body to get rid of excess salt. This one is right about penguin. Penguin contains glands under the eyes which is helpful for removing the excess salt. Yes, it is the right one. Then blubber is present under the skin of X and Z which protect them from cold. Agar Z ek rainforest wala animal hai to usko cold region se protection ki zarurat hai kya. Ahe ka tela nahi. Mag third apla wrong asnar ahe. ओके थर्ड विल बी द रॉन्ग. देन एक्स एंड वाई आर अडॅप्टेड टू लिव इन एक्सट्रीमली कोल्ड क्लायमेट ऑफ पोलार रिजन. येस एक्स आणि वाय म्हणजे पेंग्विन आणि पोलार बेअर आहेत आपले, मग ते आहेत ना पोलार रिजन मधले. येस दे आर अडॅप्टेड टू दॅट कंडिशन. देन नेक्स्ट आहे आपलं वाय लिव्स इन अ ग्रुप अँड हडल टुगेदर टू कीप देमसेल्फ वार्म. इज इट ट्रू, पोलार बेअर एकत्र राहतात का. नो झेड कॅमोफ्लेज विथ द सराउंडिंग टू अवॉइड प्रिडेटर. येस झेड इज अ दॅट रेन फॉरेस्ट बर्ड सो इट कॅमोफ्लेज विथ द सराउंडिंग. ओके दे आर इझिली कॅमोफ्लेज विथ द सराउंडिंग. सो वॉट विल बी द आन्सर. फर्स्ट राईट, सेकंड राईट, थर्ड रॉंग, फोर्थ राईट, फिफ्थ रॉंग अँड सिक्स्थ राईट. ए विल बी द आन्सर फॉर दिस. ओके येस Do you all agree with this? A will be the answer. Yes? Okay. Now. Okay. Now, this 19 and 20 you are going to solve. I am going to give you a hint. See. Read the given passage. Passage दिया गया है. इसमें क्या बताया गया है, जो लैटिक में लिए इटैलिक्स में दिए गए वर्ड्स है. इटैलिक्स देख सकते हैं आप, उसको सर्कल भी किया गया है उन वर्ड को. सो सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग दिस. उनको चेंज करके
कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट होता है वो आपको ढूंढना है. देन रेफर टू द गिवन फ्लो चार्ट एंड सिलेक्ट द ऑप्शन विच करेक्टली आइडेंटिफाई पी क्यू आर एस. पी क्यू आर एस हाइग्रोमीटर में हाइग्रोमीटर किसके लिए सॉरी यूज किया जाता है, रिलेटिव डेंसिटी के लिए. सो पी विल बी योर रिलेटिव डेंसिटी अकॉर्डिंग टू आपको सबके ढूंढने हैं. सगळ्यांचे शोधायचे आहे टेम्परेचर का टेम्परेचर कशाने मोजतात, एनिमोमीटर कशाचं इंस्ट्रूमेंट आहे, रेन कशाने मोजतात, हे सगळं शोधायचं आहे आणि ऑप्शनला क्लिक करायचं आहे. ओके विल यू डू दॅट, शॅल आय पोस्ट दिस क्वेश्चन एज युअर होमवर्क? येस ओके ओके सो वॉट एवर वी हॅव डन, हॅव यू क्लिअरली अंडरस्टूड टुडे? I found out this part very interesting, like by going this as we complete our two three lectures teaching our like whole lessons for science. You are having like this only. Your बाकीचे जे तुमचे टॉपिक्स आहेत, लाइक तुमचा मॅथ्स आहे, देन एप्टिट्यूड सारखे टॉपिक्स आहेत, यामध्ये तुम्हाला लेसन्स नाही आहेत, राईट? एक ऍक्टिव्हिटी तुम्ही घेता आणि त्याच्यावर बेस्ड तुम्ही बाकीचं सॉल्व करता. सायन्समध्ये तुम्हाला एकच नॅशनल सायन्स ऑलिम्पियाडचं लेसनच उचलावा लागतो आणि त्यामध्ये आपले टू थ्री लेक्चर्स निघून जातात. त्यामुळे दिस टाईप इज व्हेरी हेल्पफुल. ओके जेव्हा आपण अभ्यास करतोय दोन तीन लेक्चर आणि नंतर तुम्ही अशा प्रकारे एकदम इन्वॉल्व होऊन ते क्वेश्चन सॉल्व करतात, त्यामुळे तुमच्या ते लक्षात सुद्धा राहणार आहेत. फक्त मी तुम्हाला क्वेश्चन दिला आणि आपण ऑप्शन मी तुम्हाला ऑप्शन दिले आणि तुम्ही मला ऑप्शन नंबर सांगितला अँड आपण पुढे गेलो, इट्स नॉट डन. ओके येस दिस टाईप इज हेल्पफुल ना, विल गो बाय दिस ओनली. येस विल गो लाईक दिस, टेल मी येस ऑर नो, यू ऑल आर ओके विथ दिस? ओके ओके सो बाय बाय, यू कॅन लीव. गुड नाईट, बाय बाय, गुड नाईट, बाय मॅम, गुड नाईट. बाय.